संजय जी, मैंने बड़े प्यार से खास आपके लिए शायरी बनाई है। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको शायरी पसंद आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। ज़िंदगी के लिए जीना ज़रूरी है संजय जी, ज़िंदगी के लिए जीना ज़रूरी है। जीने के लिए अरमान ज़रूरी है। हमारे पास हो चाहे कितना भी गम, कि हमारे पास हो चाहे कितना भी गम, लेकिन तेरे चेहरे पर मुस्कान ज़रूरी है। तेरे चेहरे पर मुस्कान ज़रूरी है संजय जी।